हेलो एवरीवन, आज आप सबके साथ मैं डिस्कस करने वाली हूँ हिचकी यानी कि हिकअप। ओके, तो हिकअप का ये हिचकी का नाम आने से पहले आप समझ गए होंगे कि हमें कोई याद करता है उसकी वजह से हमें हिचकी आती है। जी नहीं, हिचकी हमें नॉर्मली जो डायफ्राम होता है हमारी या लंग्स के जस्ट नीचे, इसका क्या होता है कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स अच्छे से नहीं हो पाने की वजह से हमें क्या होता है हिचकी आती है। डायफ्राम हमारे सांस लेने में मदद करता है, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता है। ओके, डायफ्राम के साथ जो हमारे ये ग्लॉटिस मसल्स होती है ये भी क्या होती है खुलती और बंद होती है, खुलती रहती है और बंद होती रहती है। डायफ्राम के साथ हमारे क्या होता है लंग्स होते हैं और ग्लॉटिस मसल्स होती है। ये तीनों क्या काम करते हैं, डायफ्राम, लंग्स और ग्लॉटिस मसल्स, ये तीनों आप दूसरे के तालमेल से काम करते हैं। ठीक है, तीनों एक दूसरे को लेकर चलते हैं। कभी कभी क्या होता है डायफ्राम सही तरीके से काम नहीं कर पाता, उसका रीजंस क्या होता है, जैसे हमने जल्दी जल्दी खाना खा लिया हो, ठीक है, या कोई कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पी ली हो, उसकी वजह से क्या होता है हमारा जो स्टोमच होता है डायफ्राम के जस्ट नीचे हमारा स्टोमच होता है वो क्या होता है फूल जाता है। पेट फूलने की वजह से क्या होता है डायफ्राम को सही तरीके से जगह नहीं मिल पाती है कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होने की। तो उस वजह से हमारे क्या होता है ये जो ग्लॉटिस मसल्स होती है ऊपर की तरफ, ये यहाँ पे वो क्या होती है खुलती है बंद होती है या फिर क्लोज हो जाती है। तो उसमें क्या होता है ये खुलती रहती है बंद होती रहती है जल्दी जल्दी। तो उसकी वजह से क्या होता है हमें सांस लेने में दिक्कत होती है। जो ऑक्सीजन होता है हमारा वो सही तरीके से इनहेल नहीं हो पाता है। इनहेल नहीं हो पाने की वजह से क्या होता है हमारे जो ये हिक्कप है या हिचकी है ये साउंड प्रोड्यूस होता है। तो हमें हिक्कप या हिचकी से कोई याद नहीं करता है, इसका बस नॉर्मल रीज़न है कि जो हमारा डायफ्राम है वो अच्छे से वर्क नहीं कर पाया उस टाइम, इस वजह से हमें हिचकी आती है। थैंक यू।